बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल फैशन व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। और फ्रेंड ऐसे ऐसे मुस्कुराते रहें, आबाद रहें, खुश रहें, दुआ में याद रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। तो फ्रेंड चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। और आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली बहुत ब्यूटीफुल खूबसूरत प्यारी प्यारी सी लॉन्ग मैक्सीज हैं। खूबसूरत डिज़ाइनिंग की गई है, प्यारे प्यारे कलर्स में है, गर्ल्स एंड वुमेंस के लिए हैं। तो फ्रेंड अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली फ्रेंड इसको सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि मेरी न्यू आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंच सके और आप सब फ्रेंड इसी तरह से मेरी खूबसूरत प्यारी प्यारी वीडियो देख सकें। अल्लाह हाफिज़। ओके बाय फ्रेंड, थैंक्स।